गोलू, ढोलू और हंसने वाला बादल। एक सुहानी सुबह मस्तीपुर के ऊपर एक गोल मटोल सफेद बादल आकर रुक गया। ये कोई साधारण बादल नहीं था। जब भी कोई उसे देखता वो जोर जोर से खिलखिलाकर हंसने लगता और उसकी हंसी से रंग बिरंगे बुलबुले आसमान में उड़ने लगते। पूरा शहर उन चमकदार बुलबुलों को देखकर खुश हो गया। बच्चे उछलने लगे, चिड़ियां बुलबुलों के बीच उड़ने लगीं और गलियां रंगीन रोशनी से चमक उठीं। गोलू ने जैसे ही एक बड़ा चमकीला बुलबुला देखा, वो उसे पकड़ने के लिए उछल पड़ा। लेकिन जैसे ही उसने बुलबुला छुआ, बुलबुला फूट गया और उसके अंदर से ढेर सारी गुदगुदी वाली हवा निकलकर गोलू को गुदगुदाने लगी। गोलू जमीन पर लोट-पोट होकर हंसने लगा। अब तो मजा बढ़ गया। गोलू एक बुलबुला पकड़ता, बुलबुला फूटता और फिर गुदगुदी शुरू हो जाती। पूरा मस्तीपुर गोलू की मजेदार हरकतें देखकर खिलखिलाने लगा। लेकिन तभी हंसने वाला बादल धीरे धीरे उदास होने लगा। उसकी चमक कम हो गई और बुलबुले बनना बंद हो गए। चारों तरफ सन्नाटा छा गया। ढोलू ने ध्यान से देखा और समझ गया कि बादल को खुश रहने के लिए सबकी हंसी चाहिए। उसने तुरंत एक मजेदार घूमने वाला हंसी चक्कर बनाया, जिसमें रंगीन पंखी, घंटियां और नाचते खिलौने लगी थी। जैसे ही वो मशीन घूमी, इतनी मजेदार आवाजें निकलने लगी कि बच्चे, बड़ी, जानवर और पक्षी सब हंसने लगे। चारों तरफ फिर से खिलखिलाहट गूंज उठी। सबकी हंसी सुनकर बादल फिर चमकने लगा। इस बार उसने आसमान से मीठी खुशबू वाली चमकीले फूल बरसाए, जो हाथ में आती ही टॉफी बन जाती थी। गोलू खुशी से उछल पड़ा, लेकिन इस बार उसने सारी टॉफियां अकेली नहीं उठाई, उसने सब दोस्तों में बांट दी। शाम होते होते मस्तीपुर फिर से हंसी, मिठास और खुशियों से भर गया। आसमान में हंसता हुआ बादल धीरे धीरे उड़ता चला गया, लेकिन पीछे छोड़ गया मुस्कान से भरा एक खूबसूरत दिन। मस्तीपुर में उस दिन की बात हर शाम हंसी का छोटा उत्सव मनाया जाने लगा। सीख: खुशी बांटने से बढ़ती है और सबको मुस्कुराने का मौका देने से दुनिया और सुंदर बनती है। रेनबो शाइनिंग।